अरे दोस्तों, इन गाड़ियों में से एक गाड़ी वाला चोर है जो कि मेरी साइकिल लेकर भाग रहा है। पता नहीं वह कौन सी गाड़ी हो, मेरे को लगता है यही गाड़ी है जो कि मेरी साइकिल लेकर भाग रहा है। आगे क्या हुआ जानने से पहले बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख दो। अरे दोस्तों, इस गाड़ी वाले चोर का तो भुजिया बना दिया गया है।